discuss about the store layout and what is the store interior. So who is going to tell me about the store interior and store exterior? कौन बताएगा मुझे store interior and store exterior? Store interior, what are the important elements of store interior? We already discussed that is ceiling, छत जिसको हम कहते हैं ceiling, lighting, what light basically that is used in the store, and the color combination for the merchandise, what is the color which is used for the background in the store. Next one is fixture and equipment, what kind of furniture, basically furniture like racks, shelves you are using in your store. Next one is texture. It is related with the comfortable shop floor, like what kind of floor you are using, tiles, wooden floor, what kind of means bol sakte na kaun sa type of use kar apne floor ke liye. Cleanliness related with the hygiene and the the product is placed in the proper rack or in the proper place. So that is basically in the cleanliness. Cash counter is related with that, the billing point, where the billing jahan par hoga after purchasing the merchandise, where we are going to bill, matlab billing kahan karwayenge, payment kahan hoga. Next one is sound, aroma and temperature, like what kind of, if you are using the soft music or thing, so according to the merchandise we are using the music as well, which I told you earlier. Aroma related with the fragrance kaisa hai, matlab store mein ek air freshener or air spray we just need to use, and the temperature, so like if there is summer hai to we have to use the air conditioner. So air conditioner jo hai wo hame low pe rakhna chahiye, that is because the people, if they will feel, matlab bolte hai na ghee lagega, so they are not able to purchase the product, right? So these are the important element of the store interior. So now I elaborated, who is going to elaborate it once again? Who is going to tell the store interior? Store interior ke bare mein kaun batayega mujhe? Who is going to tell me about the store interior? Chaliye bataiye. मैम, स्टोर इंटीरियर्स कहने का मतलब जो शॉप के अंदर जैसे सीलिंग, लाइटिंग, फ्लोर्स, ये सब जो हो गया मैम, उसी को शॉप इंटीरियर बोलते हैं मैम. और मैम ये थोड़ा अट्रैक्टिव होना चाहिए सो दैट मैम कस्टमर्स जो हैं वो मतलब इजी फील करे शॉप में. ज्यादा गैदरिंग नहीं होना चाहिए ऐसा शॉप का, मतलब स्पेशियस होना चाहिए. ओके गुड. So basically the store interior, एक बार जब स्टोर एक्सटीरियर को हमने देखा, स्टोर एक्सटीरियर की वजह से वी इंड्यूस, वी आर बेसिकली इन्फ्लुएंस एंड वी एंटर्ड इन द स्टोर. इधर इफ यू आर स्टोर एक्सटीरियर आपका बहुत अच्छा है लेकिन स्टोर इंटीरियर बेटर नहीं है, तो एक डबल फेस आपके देगा. तो जितना ध्यान हमें स्टोर के एक्सटीरियर पे रखना है जो कि अपील करता है कस्टमर को कि शॉप के अंदर एंटर करने के लिए, है ना. स्टोर एक्सटीरियर is basically inviting you to enter in the store. Okay, that is telling you about the merchandise, what kind of merchandise we have. Wo batata hai aapka store exterior. Lekin agar aap store interior dekha jaye to when the हम लोग कहाँ थे, हाँ स्टोर इंटीरियर से, कि स्टोर एक्सटीरियर जो है बेसिकली वो आपका अपील करता है कस्टमर को, इंड्यूस करता है, इन्फ्लुएंस करता है, इनवाइट करता है कि आप स्टोर के अंदर एंटर हो जाए. ठीक है, तो स्टोर एक्सटीरियर आपको जो विंडो डिस्प्ले होता है वो भी कहीं ना कहीं आपको मर्चेंडाइज से एक आइडिया भी देता है कि किस टाइप का प्रोडक्ट और जो भी हमें खरीदना है वो यहाँ अवेलेबल होगा या नहीं. So that the store exterior hai, that is for the invitation or influencing the customer. ठीक है, interior is something, interior आपके store का ऐसा होना चाहिए कि जो customer purchase करने का उनका intention हो या ना हो, हम positive convert कर दे कि वो person कुछ purchase करके ही store से बाहर जाए. मैम एक्सक्यूज मी मैम, इंटीरियर बहुत बेहतर है, बहुत बेटर है. आपने बहुत अच्छे से डेकोरेट किया है, वॉल्स हो गया, ये सब कुछ. यस मैम, आपका आवाज बहुत ज्यादा
मतलब बैकग्राउंड में आ रहा आवाज, क्लियर नहीं आपका आवाज। अभी भी आवाज नहीं आ रही क्लियर। सो आपका जो स्टोर इंटीरियर है वो आपके निगेटिव परचेज को पॉजिटिव, निगेटिव को पॉजिटिव परचेज में कन्वर्ट करने का काम है इंटीरियर का, ठीक है। तो जब आपका इंटीरियर स्टोर जो है अगर वो बहुत अच्छे से आपने उसको इंच नहीं किया हुआ है, गोंडोला शेल्फ क्लीन नहीं है, हाइजीन नहीं है, और आपका जो कलर्स है जो आप यूज कर रहे हो कॉन्ट्रास्ट नहीं है, बहुत ज्यादा इफेक्टिव और बहुत एक्सट्रीम ब्राइट कलर्स आप यूज कर रहे हैं, ठीक है, जो लाइट जो है दैट इज नॉट वेरी सॉफ्ट, तो दीज थिंग्स आर समथिंग विच इज बेसिकली मेक कस्टमर्स अनकंफर्टेबल में कन्वर्ट कर देगा। तो हो सकता है उनको परचेज करना भी हो लेकिन वो वहां पर रुकना ही नहीं चाह रहे हैं, ठीक है। सी शॉपिंग और परचेजिंग समटाइम द पीपल आर थिंकिंग दैट दिस इज अ हेक्टिक थिंग, ये बहुत हेक्टिक है, हेक्टिक सिचुएशन है खरीदना ये सब सामान, तो लोगों के दिमाग में ये इमेज बना होता है। So this kind of image can be removed once you will provide a better environment for purchasing the product. ठीक है, so store interior is basically यहाँ पर आपके सारे tangible और intangible चीजें मिल करके एक स्टोर का इंटरनल environment क्रिएट करती है। टेंजिबल चीजें जैसे शेल्फ हो गया, आपका मर्केंडाइज हो गया, लोग जो पीपल है जो कस्टमर एग्जीक्यूट है, ये सारे आपके टेंजिबल में आएंगे जो कि आपको विजिबल है, ठीक है। इनटेंजिबल चीजें में क्या आएगा, आपका एक एटमोस्फियर जो वहां क्रिएट हो रहा है, ठीक है, द बिहेवियर ऑफ द कस्टमर एग्जीक्यूटिव, द लाइट सीलिंग फ्लोर, ठीक है, हाइजीन, प्रॉपर साइनेज सिस्टम इन साइड द स्टोर, तो ये सारी चीजें आपके स्टोर के इंटीरियर को डेवलप करती है, बनाती है, ठीक है। तो अगर आपका स्टोर एक्सटीरियर और स्टोर इंटीरियर दोनों एक जैसा मतलब इक्वल फॉर्म में होना चाहिए, इक्वल फॉर्म का मतलब यहाँ क्या है कि अगर आपने स्टोर एक्सटीरियर पे बहुत ज्यादा टाइम दिया, एफर्ट लगाया, उसके लेआउट को रेडी करने में आपने काफी समय दिया है, तो आप स्टोर इंटीरियर पे भी उतना ही फोकस कीजिए, क्योंकि स्टोर एक्सटीरियर जो है वो एक बार इन्विटेशन के लिए इन्फ्लुएंस कर रहा है, उसका काम वहीं खत्म हो जाएगा वंस द कस्टमर विल एंटर इन द स्टोर, ठीक है। तो फिर वो एग्जिट करते टाइम ही फिर उसको स्टोर एक्सटीरियर की रिक्वायरमेंट है, अदरवाइज स्टोर इंटीरियर जहां पर कस्टमर जो है वो मर्केंडाइज को देगा परचेज करने के लिए, एक मूड उसका क्रिएट होगा कि वो प्रोडक्ट को खरीदे, तो इसीलिए स्टोर इंटीरियर इज अ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट इन द रिटेलिंग। क्लियर हो गई बात, समझ में आया। इसमें स्पेस को भी कंसिडर कर लेना, स्पेस, प्रॉपर अरेंजमेंट ऑफ द मर्केंडाइज स्टोर, हाई ये आपका फर्नीचर एंड फिक्स्चर, उसके अलावा इसमें टेम्परेचर, लाइट सीलिंग फ्लोर, ये सब चीज इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। सो इन द लास्ट क्लास वी वर डिस्कसिंग अबाउट व्हाट द पॉइंट दैट इज अबाउट द राइफल अप्रोच हम लोग पढ़ रहे थे जो आधा में ही रह गया था, सो लेट मी कंप्लीट दैट टॉपिक एंड देन आफ्टर दैट वी विल मूव टूवर्ड द स्टोर लेआउट, क्योंकि आज हम लोग लेआउट को करेंगे कि कौन से लेआउट को हम क्या बोलते हैं और उसका क्या बिट है और कौन से प्रोडक्ट में किस तरीके का स्टोर लेआउट की रिक्वायरमेंट है। So we are going to do the pros and cons. Okay. So what is the rifle approach? See, rifle ka matlab to sabko pata hoga what it is basically. So rifle jo hai, it is used to hit a clear defined target. ठीक है, जब हमारे कोई टारगेट कस्टमर्स है, हमारा जो टारगेट मार्केट होता है उसके लिए ये अप्रोच जो है वो यूज किया जाता है। हंटर्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो दे आर बेसिकली यूजिंग द राइफल, ठीक है, फॉर वॉट, फॉर हंटिंग, राइट। So the same thing is here in the rifle approach in the marketing. So rifle approach जो है एक advertising strategy है जहां पर हम जो advertisement कर रहे हैं वो clear और defined आपके जो audience है उनके लिए हम कर रहे हैं, ठीक है, promotional strategy एक तरीके से use कर रहे हैं। ये जो situation है that will occurs when the target audience of the business can be narrowed down and a strategy can be formed to perform one-to-one marketing. So, यहाँ पर जब हमारा जो टारगेट मार्केट है, टारगेट मार्केट का मतलब है कि जब हम किसी लिमिटेड कस्टमर्स को या नंबर ऑफ कस्टमर्स जो हमारे पास है वो लिमिटेड हैं, और जैसे हम बोल सकते हैं टारगेट मार्केट फॉर यूथ, तो उनका एज ग्रुप क्या हो जाएगा, लाइक 15 to 25 या 15 to 30। सो बेसिकली दिस इज द वे राइफल अप्रोच जो है वो हम इसी केस में यूज करते हैं जब हमारा टारगेट डिफाइंड है और उसको बेसिकली हम इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं, उनके लिए एडवर्टाइज करना चाहते हैं, ठीक है। तो इंस्टेड ऑफ मास एडवर्टाइजिंग, मास एडवर्टीजमेंट जैसे आपका टेलीविजन पे जो एडवर्टीजमेंट होता है वो मास एडवर्टीजमेंट है,
सोशल मीडिया पे जो एडवर्टीजमेंट है मास एडवर्टीजमेंट है, न्यूज़पेपर, जर्नल, ये सारे मास एडवर्टीजमेंट को बताता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो मार्केटर्स हैं, आइडेंटिफाई द मीडियम दैट असिस्ट देम इन द वन टू वन प्रमोशनल स्ट्रेटेजी। वन टू वन का मतलब क्या है, जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि कई बार आप कोई प्रोडक्ट को परचेज करते हो तो आपके पास मेल आ जाता है, पर्सनली एक मेल आता है आपके पास, है ना। तो यहाँ वन टू वन प्रमोशनल स्ट्रैटेजी का मतलब ये है कि हम यहाँ पर जो भी प्रमोशन करेंगे दैट विल बी फॉर द लिमिटेड टारगेट ग्रुप। नेक्स्ट वन इज मीडियम लाइक पब्लिकेशन, सोशल मीडिया, सर्च इंजन, डायरेक्ट सेलिंग आर यूज। अच्छा ठीक है, सोशल मीडिया भी दे आर यूजिंग इट, बट दैट इज ऑल्सो द पार्ट ऑफ द मास एडवर्टीजमेंट। ठीक है, प्योरली इन्होंने दिया ही नहीं है। तो बेसिकली ये राइफल अप्रोच है जो नीश टारगेट के लिए, नीश मार्केटिंग के लिए यूज होता है। नीश मार्केटिंग पता होगा तुम लोगों को, जैसे ये एक मार्केट सेगमेंट है, ये एक मार्केट है और ये मार्केट सेगमेंटेशन है। तो जब हम सारे के सारे सेगमेंट्स पे फोकस करते हैं तो दो तरीके से करते हैं, एक अनडिफ्रेंशिएटेड और एक डिफ्रेंशिएटेड मार्केटिंग। तो अनडिफ्रेंशिएटेड है मतलब ये पूरे मार्केट के लिए हम एक सिंगल प्रोडक्ट बनाते हैं और सिंगल प्रोडक्ट को मार्केट में सेल करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो कोको कोला का यही अप्रोच था, खैर अभी वो अनडिफ्रेंशिएटेड की तरफ मूव ऑन कर गए। एक होता अनडिफ्रेंशिएटेड, यहाँ पर भी अब सारे के सारे सेगमेंट पे फोकस करेंगे, सारे सेगमेंट पे, लेकिन हर एक सेगमेंट की नीड के हिसाब से। जैसे हिंदुस्तान यूनिलेवर हो गया, प्रॉक्टर एंड गैम्बल हो गया आपका, या फिर आपका आईटीसी हो गया, इंपेरिकल टोबैको कंपनी। ये क्या करती है, वो हर एक सेगमेंट को देख करके उनके लिए अलग अलग प्रोडक्ट बनाती है। और एक होती है नीश मार्केटिंग अप्रोच। अब नीश मार्केट में क्या होगा ना, हम सिर्फ एक सेगमेंट पे फोकस करेंगे, ये इस पे भी नहीं करेंगे, इस पे भी नहीं करेंगे, इस पे भी नहीं करेंगे, इस पे भी नहीं, इस पे भी नहीं, सिर्फ एक सेगमेंट पे। जैसे आपने देखा होगा फास्ट ट्रैक जो है, फास्ट ट्रैक जो है उनका नीश मार्केटिंग अप्रोच है, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ यूथ के लिए वॉच बनाते हैं। उनका स्पोर्ट्स वॉच रहेगा, थोड़ा सा फंकी वॉच रहेगा, आपको ट्रेडिशनल नहीं दिखेगा फास्ट ट्रैक में, लाइक गोल्डन एंड सिल्वर चेन, इस टाइप का कॉन्सेप्ट बहुत कम आपको उसमें दिखेगा। और रहेगा भी तो उसके डायल बड़े रहेंगे, आपको कन्वेंशनल और ट्रेडिशनल चीजें नहीं देखेंगे। तो फास्ट ट्रैक क्या करता है, नीश मार्केटिंग अप्रोच है वो, जहां सिर्फ यूथ पे फोकस कर रहा है कौन, टाइटन, ठीक है। तो फास्ट ट्रैक इज अ पार्ट ऑफ द टाइटन, टाइटन का और भी है सोनाटा, टाइटन रागा, ठीक है। तो यहाँ पर जो फास्ट ट्रैक है दैट इज ओनली फोकसिंग ऑन द स्पोर्ट्स वॉच एंड द वॉच फॉर द यंगस्टर्स, राइट। तो इसको कहेंगे नीश मार्केटिंग अप्रोच। तो यहाँ पर जो राइफल जो है ना, राइफल अप्रोच का मतलब ही यही है कि हम नीश मार्केट यानी लिमिटेड टारगेट लोग जो है हमारे, लिमिटेड टारगेट मार्केट, लिमिटेड कस्टमर पे फोकस करें। मतलब मुंबई जा रही है, चलिए ओके। तो राइफल अप्रोच जो है ये, इसमें याद रखिएगा कि ये जो वन टू वन वाला जो ये सिचुएशन कह रहे हैं, इससे बेटर है इसको ये समझिए कि दिस इज इन दिस राइफल अप्रोच द डायरेक्ट मार्केटिंग स्ट्रैटेजी इज यूज। डायरेक्ट मार्केटिंग स्ट्रैटेजी का मतलब होता है जब कंपनी डायरेक्टली कस्टमर को इन्फ्लुएंस करती है अपने एडवर्टीजमेंट से, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या क्या आ सकता है, सोशल मीडिया आ जाएगा, आपका डायरेक्ट मेल हो जाएगा, डायरेक्ट मेलिंग जो होगा वो भी आपका इसी में आएगा आपका, ठीक है। डायरेक्ट मेल, डायरेक्ट मार्केटिंग, जो सोशल मीडिया के थ्रू जब हम एडवर्टीजमेंट करते हैं, सोशल मीडिया में फेसबुक आ जाएगा, इंस्टा आ जाएगा, सब कुछ, ये सारी राइफल अप्रोच में आए, ठीक है। सो राइफल अप्रोच में हम डायरेक्ट मार्केटिंग यूज करेंगे, डायरेक्ट मार्केटिंग जो भी आपके सोशल मीडिया वगैरह है। हमारा मेन एम होगा अपने टारगेट कस्टमर पे फोकस करना, और हम यहाँ पर मास मीडिया और इसकी जगह पे, मास कंज्यूमर के जगह पे, हम सिर्फ और सिर्फ टारगेट कस्टमर और अपने पोटेंशियल कस्टमर पे फोकस करेंगे, ठीक है। तो जो आपका राइफल जो अप्रोच है वो इसी को कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या बेनिफिट है और ये कौन कौन यूज करता है, तो आपका जो राइफल अप्रोच है ये डायरेक्ट कॉन्टैक्ट बनाता है कस्टमर के साथ, और ये डायरेक्ट अप्रोच करता है उनको। और यहाँ पर आपके अमेजन जो है, अमेजोन जो है वो भी इसको यूज करता है, फ्लिपकार्ट, ई कॉमर्स वेबसाइट बहुत ज्यादा राइफल अप्रोच को यूज करते हैं, ठीक है। सो आई गेस राइफल आपका अप्रोच क्या है, क्लियर हो गया होगा। इट इज बेसिकली टू हिट द टारगेट कस्टमर,
जब हम किसी टारगेट कस्टमर पे फोकस करते हैं और हमारा मेन एम होता है कि हम अपने टारगेट कस्टमर को प्रोडक्ट को सेल करें, ठीक है, डायरेक्ट मार्केटिंग अप्रोच होता है, सोशल मीडिया को हम यहाँ पर यूज करते हैं, ठीक है, और इसके लिए जो भी आपका एक प्रॉपर प्लानिंग हम बनाएंगे और इधर उधर मास मीडिया और मास कस्टमर्स पे फोकस करने का कोई सीन नहीं है। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया एवरीवन? चलो ओके ठीक है, तो राइफल अप्रोच क्लियर हो गया सबको? यस मैम। ओके लेट्स स्टार्ट विद द टॉपिक ऑफ स्टोर लेआउट। अच्छा स्टोर लेआउट क्या है ये देखते हैं हम लोग। अबाउट इट, वन टू वन प्रमोशनल स्ट्रैटेजी का मतलब यहाँ पर यही है कि हमारा जो फोकस है वो हर एक कस्टमर पे, एक एक कस्टमर पे हम फोकस करते हैं। तो यहाँ पर आप देखते होंगे डायरेक्ट मेल। वर्षा आपने देखा होगा कि कभी भी आप कोई प्रोडक्ट को परचेज करती हैं, खासकर के ब्रांडेड स्टोर से, तो आपके पास मेल भी आता है मेल आपकी ईमेल आईडी पे, आपके नंबर पे मैसेजेस भी आते हैं रिलेटेड विद द न्यू प्रोडक्ट। अगर कोई आया है उसी थीम से रिलेटेड, ठीक है, कोई ऑफर चल रहा है तो आपके पास मैसेजेस या मेल आते हैं। यस मैम आते हैं। तो दैट इज वन टू वन प्रमोशनल स्ट्रैटेजी, उसको हम डायरेक्ट मार्केटिंग कहते हैं, जहां पर हम एक एक कस्टमर पे फोकस करते हुए अपने उन कस्टमर्स को जिन्होंने ऑलरेडी हमारे यहाँ से प्रोडक्ट परचेज किया है, तो उनको हम कई बार मेल करते हैं ताकि वो कस्टमर लॉयल कस्टमर में कन्वर्ट हो जाए। और सेकेंड एक और चीज है कि जो कस्टमर ने हमारे यहाँ से प्रोडक्ट परचेज नहीं किया है उन कस्टमर को हम इन्फ्लुएंस करते हैं अपने स्टोर के बारे में इंफॉर्मेशन बता के, न्यू प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन दे करके। क्लियर हो गई बात, समझ में आया? यस मैम। तो दैट इज वन टू वन प्रमोशनल स्ट्रैटेजी एंड हियर वी आर यूजिंग द सोशल मीडिया। तो आपने एक चीज नोटिस किया होगा कि जब भी आप कोई शॉपिंग करती है तो आपके फेसबुक पे उसके से रिलेटेड रिकमेंडेशन आने लग जाते हैं। जैसे फ्लिपकार्ट से अगर आपने शॉपिंग किया तो आपके पास उससे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आने शुरू हो जाते हैं कि उनके पास क्या क्या वेराइटीज हैं स्टोर में, है ना। तो इसको हम कहते हैं वन टू वन प्रमोशनल स्ट्रैटेजी, ठीक है। यहाँ पर फोकस हमारा एक साथ मास कस्टमर के ऊपर नहीं है, बट उन कस्टमर के ऊपर है जो हमारे पोटेंशियल कस्टमर्स हैं और हमारे यहाँ शॉपिंग कर रहे हैं या फिर वो कन्वर्ट हो सकते हैं पोटेंशियल कस्टमर में। क्लियर? यस मैम क्लियर। ओके आई एम शेयरिंग द स्क्रीन, सो यू ऑल आर एबल टू सी द स्क्रीन। सब लोग को दिख रहा है? यस मैम। सबको ओके ठीक है। So let's start with this topic of store layout design and visual merchandising. So store retail store जो layout है, तो retail store जो layout है वो refer होता है, also refer to as a store design or layout design, और it is used for retailers to set up the display fixtures and merchandise in the store. So here we can learn it by द वर्ड स्ट्रक्चर, ठीक है। तो जो रिटेल स्टोर जो लेआउट है या फिर आपका जो स्ट्रक्चर है उसको हम स्टोर डिजाइनिंग भी कहते हैं। जैसे हमारे पास कोई प्लेन पेज है व्हाइट कलर का, तो हम उसके ऊपर जो डिजाइनिंग कर रहे हैं तो दैट इज अ, जैसे उस तरीके से जब हम डिजाइन करते हैं तो सेम टू सेम आपका स्टोर लेआउट है। जब हम स्टोर का हम स्टोर की डिजाइनिंग करते हैं, ठीक है। अब स्टोर की डिजाइनिंग कैसे करेंगे, एक तो उसका आर्किटेक्ट ऐसा होना चाहिए फर्स्ट थिंग, एंड सेकंड थिंग इट इज टर्म टू यूज, मतलब हम प्रोडक्ट को कैसे डिस्प्ले कर रहे हैं अपने स्टोर में, फिक्चर को कहाँ लगाया है, फर्नीचर कैसे सेट किया है, शेल्फ कहाँ बनाया है, मर्चेंडाइज कैसे हमने अलग अलग जगह पे अलग अलग कैटेगरीज वाइज सेट किया है। सो दैट इज अ रिटेल स्टोर लेआउट, ठीक है। यहाँ पर लेआउट का कोई भी राइट और रॉन्ग कोई डेफिनेशन नहीं है कि अगर आप ऐसे अपने स्टोर लेआउट को रेडी करते हो तो ये रॉन्ग है या फिर आप ऐसे स्टोर को लेआउट करते हो तो ये राइट है। बट इम्पॉर्टेंट ये है कि आपके जो टारगेट कस्टमर कौन है और आपके टारगेट मार्केट कौन है, आपका कस्टमर कौन है जो आपके स्टोर में ज्यादातर आते हैं, ठीक है। आपका स्पेस मैटर करता है विद इन द रिटेल स्टोर, आप कौन से प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं, ठीक है। तो जिस तरीके का हमें प्रोडक्ट सेल करना है, जितने स्पेस की रिक्वायरमेंट है और जिस टाइप के हमारे यहाँ कस्टमर्स विजिट करते हैं उस हिसाब से हम क्या कर सकते हैं
स्टोर लेआउट को रेडी कर सकते हैं। ठीक है, स्टडीज ये बताता है कि द मोस्ट पीपल नेचुरली लुक लेफ्ट फर्स्ट देन राइट, जो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि जब भी कोई कस्टमर, जब भी कोई लोग स्टोर के एंटर करते हैं तो उनका सबसे पहला जो ध्यान होता है, ये हम लोग की जो नेचुरल हैबिट है, इट्स नॉट कि ये पर्सन टू पर्सन वैरी हो जाए, ये जरूरी बिल्कुल भी नहीं होगा, हर एक पर्सन की बात हो रही है, कि जो पीपल होते हैं उनका सबसे पहला जो ध्यान होता है वो लेफ्ट साइड जाता है कंपैरेटिवली टू राइट साइड। ठीक है, तो लेफ्ट साइड देखते हैं जब भी वो स्टोर के अंदर एंटर होते हैं, तो शॉपर्स जो होते हैं दे टिपिकली प्रेफर टू मूव राइट एंड वॉक काउंटर क्लॉकवाइज अराउंड द स्पेस। तो जो शॉपर्स होते हैं यानी जो शॉपिंग करने परचेज करने आए हैं स्टोर के अंदर में, वो सबसे पहले वो मूव दे प्रेफर टू मूव राइट, वो पहले राइट मूव होंगे एंड काउंटर क्लॉकवाइज जो है वो मूव होते हैं उस स्पेस में। ठीक है, तो यहां पर जो आप अगर कोई ओपन करते हैं न्यू रिटेल शॉप, तो यहाँ पर जो शॉप है और यू हैव टू शॉप यू वॉन्ट टू रीडिजाइन, अगर आप कोई नए स्टोर को बना रहे हो, नए स्टोर को ओपन कर रहे हो, या फिर जो आपके पास एग्जिस्टिंग स्टोर है वो रीडिजाइन हो रहा है, तो यहाँ पर आपको स्टोर डिजाइनिंग से में स्पेस का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। ठीक है, बट यू डोंट नीड टू स्पेंड अ डाइम ऑन रिसर्च एंड डेवलपमेंट। ठीक है, यहाँ पर अब बहुत ज्यादा आपको रिसर्च के ऊपर फोकस करना नहीं है, क्योंकि यहाँ कुछ पॉइंट्स दिए हैं कैसे हम कर सकते हैं, क्या क्या चीजों का ध्यान रख सकते हैं, व्हाट इज कस्टमर फ्लो एंड व्हाई इट इज इम्पोर्टेंट टू स्टोर लेआउट एंड डिजाइन। सो यहाँ पर कस्टमर जो फ्लो है वो नंबर ऑफ पीपल्स एंड पैटर्न्स ऑफ शुड कम इन टू और पासिंग थ्रू अ रिटेल स्टोर। तो सबसे पहले हमें देखना है कि हमारे जो स्टोर में है वो कितने नंबर ऑफ पीपल विजिट करते हैं, पैटर्न क्या है शॉपर्स का, मतलब किस तरीके से शॉपिंग करते हैं, पहले कौन सा प्रोडक्ट परचेज करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नीडी नीड वाले प्रोडक्ट को परचेज करते हैं, कुछ लोग होते हैं लग्जरियस प्रोडक्ट को परचेज करते हैं। तो बेसिकली पैटर्न क्या है उनके शॉपिंग का और वो किस तरीके से मतलब रिटेल स्टोर में जो है ना वो वैंडर करते हैं, घूमते हैं, ये सारी चीजों को देखना है। ठीक है, सेकेंड हमें मॉनिटर करना है कि स्टोर कस्टमर्स जो है वो क्या क्या किस तरीके से है, मतलब कुछ दिनों के लिए वी हैव टू फोकस ऑन इट। ऑब्जर्विंग द नंबर ऑफ पीपल हु कम इन टू द स्टोर, पहले नंबर ऑफ पीपल को हमें ध्यान देना है। तो याद रखिएगा जो कस्टमर्स हमारे यहाँ विजिट होते हैं उसमें से बहुत सारे कस्टमर्स होते हैं जो इम्पल्स परचेजर होते हैं, जिनका कोई भी परचेजिंग का कोई मन मतलब परचेज करने का कोई उनके पास प्री डिफाइन नहीं है कि हमें ये खरीदना है, प्री डिटरमाइन नहीं है। कुछ वैसे कस्टमर्स होते हैं, कुछ कस्टमर्स होते हैं जो नीड से रिलेटेड प्रोडक्ट को परचेज करते हैं और बहुत फ्रिक्वेंटली नहीं आते हैं। ठीक है, महीने दो महीने में एक बार आते हैं। कुछ लोग हैं जो फ्रिक्वेंटली आते हैं आपके स्टोर में। तो यहाँ पर ये सारी चीजें आपके स्टोर लेआउट को फाइनलाइज करने में हेल्पफुल है। तो हमें कुछ कुछ चीजों को ऑब्जर्व करना है, क्या क्या चीजों को ऑब्जर्व और मॉनिटर करना है कि कितने लोग हमारे स्टोर में आ रहे हैं, उनका परचेजिंग डेटा देखिए, यानी एक पर्सन अगर आ रहा है तो 500 का सामान परचेज कर रहा है, एक पर्सन आ रहा है 5000 का परचेज कर रहा है, तो उनका परचेजिंग पैटर्न देखिए और कौन सा प्रोडक्ट वो सबसे ज्यादा परचेज करे वो भी एक डेटा बनाइए। ठीक है, आप अपने स्टोर का मतलब आपके जो इन स्टोर कैमरा है वहां पर भी आप रिव्यू कर सकते हो, उस वीडियो से भी आप बहुत सारी चीजों को देख सकते हो कि कौन से कस्टमर कहाँ पर सबसे ज्यादा टाइम दे रहे हैं। जैसे अगर कोई कस्टमर डिपार्टमेंटल स्टोर में गया तो वो इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम पे ज्यादा टाइम दे रहा है, या फिर वो क्लोथिंग एरियाज पे दे रहा है, या फिर वो अदर एक्सेसरीज पे दे रहा है। तो यू कैन ऑल्सो सी द वीडियो और इन स्टोर कैमरा एंड आपको इनफ्लो और आउटफ्लो अपने कस्टमर्स का पता लगेगा स्टोर में। ठीक है, अब सेकेंड है आपका कस्टमर बिहेवियर भी इसे एनालाइज होगा, प्रोडक्ट डिमांड भी पता लगेगा, कौन सा प्रोडक्ट आपके स्टोर में सबसे सेल हो रहा है, कितने विजिटर्स आ रहे हैं आपके स्टोर में, ये सारी चीजें भी आपकी पता लगेगी। ठीक है, तो विजुअल मर्चेंडाइजिंग एक टॉपिक है जो इसके बाद हम लोग करेंगे। ठीक है, अब कौन कौन से टाइप ऑफ डिफरेंट आपका स्टोर लेआउट डिजाइन है, तो यहाँ पर कुछ टाइप के स्टोर डिजाइन लेआउट दिए हुए हैं। तो स्टोर डिजाइन जो लेआउट है, ग्रिड हेरिंग बोन लूप और रेस ट्रैक, फ्री फ्लो, बुटीक, स्ट्रेट और स्पाइन, डायगोनल, एंगुलर और ज्योमेट्रिक, एंड लास्ट वन इज मल्टीपल और मिक्स। तो यहाँ पर तो बहुत सारे स्टोर लेआउट है, एक एक करके इसको देखते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर वो सारे टाइप से पहले कुछ चीजें दिखाई गई है। आप लोग ये स्टोर को देख पा रहे हैं एवरीवन? यस मैम। सो व्हाट वी आर एबल टू सी इन दिस स्टोर, पहली चीज कि हमें एम्प्टी स्पेस देखिए कितना ज्यादा है, दिख रहा है सबको एम्प्टी स्पेस?
बहुत ज्यादा एक्सट्रीम है एम्पटी स्पेस. सो नोटिस यहाँ पर ध्यान देना है कि द एम्पटी स्पेस एट द फ्रंट द डीकंप्रेशन जोन हेल्प कस्टमर्स ट्रांजिशन इन योर स्टोर. अच्छा, डीकंप्रेशन जोन का मतलब पता है क्या है? जब आपके यहाँ पर मान लीजिए एंट्री है, ये कर्सर दिख रहा है सबको? कर्सर दिख रहा है एवरीवन? कर्सर दिख रहा है जो मैं से माउस से इसको थोड़ा सा भी चेंज कर रही हूँ, दिख रहा है सबको? यस मैम. हाँ ठीक है. तो मान लीजिए यहाँ पर एंट्री गेट है, जस्ट स्टेबल के सामने जो ये गोंडोला जो एसिल है इसके जस्ट सामने यहाँ पर आपका एंट्री गेट है. तो जब एंट्री गेट के पास बहुत भीड़ आप लगा दोगे, या तो पर्सन का रश है या तो आपके सामान या ऑब्जेक्ट का रश है, तो ये कहीं ना कहीं आपके कस्टमर्स को डीमोटिवेट करता है स्टोर के अंदर एंटर करने के लिए. तो अगर आपका स्टोर के बिल्कुल फ्रंट में बहुत स्पेस है तो ये आपके कस्टमर्स को स्टोर के अंदर एंटर करने के लिए क्या करता है? इन्फ्लुएंस करता है. तो एम्प्टी स्पेस की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है करके ब्रांडेड स्टोर में. यहां पर आप देख सकते हैं कि जो मेजोरिटी ऑफ पीपल जो है दे टेंड टू टर्न राइट आफ्टर एंटरिंग अ स्पेस. मतलब जैसे ही वो एंटर होते हैं आपके स्टोर में तो सबसे पहले वो टर्न कौन सा लेते हैं? राइट लेते हैं. उनकी नजर सबसे पहले कहां जाती है? लेफ्ट की तरफ जाती है. तो याद रखिएगा, टर्न वो राइट लेते हैं, उनका जो ध्यान होता है आईज जो होती है टर्न होती है लेफ्ट के साइड होती है. ठीक है. एंड स्टार्टिंग सर्कुलेशन ट्रेल थ्रू वट एवर स्टोर लेआउट यू हैव डिजाइन. तो सबसे पहले अगर कोई भी स्टोर के अंदर एंटर होगा तो वो राइट की तरफ से मूव करेगा और उसके बाद उसको जो जो देखना है उस हिसाब से वो घूम फिर करके सारे जगह पे जिस तरीके से आपका लेआउट होगा उस हिसाब से वो टर्न वगैरह लेकर के फिर वो घूमेगा, उसमें वैंडर करेगा. ठीक है. तो आपका क्या काम है कि यहाँ पर जो हाई डिमांड प्रोडक्ट है या फिर जो प्रीमियम आपके मतलब वी हैव टू प्लेसिंग हाई डिमांड प्रोडक्ट और प्रीमियम प्रमोशन इन दिस स्पेस विल इंश्योर इट गेट सीन. तो इसीलिए जो आपके वैसे प्रोडक्ट है या तो लेटेस्ट प्रोडक्ट है या तो लग्जीरियस प्रोडक्ट है या फिर प्रीमियम प्रोडक्ट है, ठीक है, उसको आपको इसी तरफ राइट की तरफ से क्या करना है? आपको अरेंज करना है. दिस एरिया इज ऑल्सो नोन एज द पावर वॉल और इसको हम कहते हैं पावर वॉल. ठीक है, वैसा दीवार जो शक्तिशाली है. शॉर्ट अगर आप लोगों को लर्न करना है तो पावर वॉल का मतलब यही होता है कि वैसा वॉल जहां पर हम प्रीमियम या एक्सपेंसिव ब्यूटिफुल लेटेस्ट एंड हाईली डिमांडेड प्रोडक्ट को क्या कर सके हम अरेंज कर पाए. सो दैट इज नोन एज द पावर वॉल. ठीक है. इट कैन बी बोथ एन एक्सीलेंट प्रमोशन. सो वी ऑल नो कि जो आपके प्रोडक्ट को दिखाया जाता है दैट इज अ इन स्टोर प्रमोशन. वो आपके इन स्टोर प्रमोशन का काम करता है ना. तो अगर हम बेटर तरीके से पावर वॉल को यूटिलाइज करेंगे तो आपका प्रोडक्ट जो है वो प्रमोट भी होगा और ब्रांड बिल्डिंग भी इस प्रोडक्ट का होगा और परचेजिंग भी होगा उस प्रोडक्ट का. ठीक है. सो पावर वॉल क्या है सबको समझ में आया और स्पेस का क्या यूटिलाइजेशन है क्लियर हुआ सबको? एवरीवन? यस मैम. तो यहाँ पर ये आपकी स्टोर का ओवरऑल इंप्रेशन को भी जेनरेट करने में हेल्पफुल है. कौन? पावर वॉल. तो पावर वॉल हमेशा राइट की तरफ रखना चाहिए स्टोर में. हमें एक्सपेंसिव प्रोडक्ट लेटेस्ट और हाईली डिमांडेड प्रोडक्ट जो है उसको उस दीवार उस वॉल पे अरेंज करना चाहिए ताकि जो कस्टमर्स जो हैं वो नेचुरली जब भी एंटर करेंगे राइट तरफ जाएंगे तो उनकी नजर सबसे पहले उन प्रोडक्ट पे पड़े. ठीक है. प्रोडक्ट सेल भी होगा, प्रोडक्ट का इमेज भी जनरेट होगा, प्रमोशन भी होगा और आपका एक इंप्रेशन आपके ओवरऑल स्टोर का पड़ेगा. ठीक है. तो इस चीज का हमें ध्यान रखना है. स्पेस एंट्री जहां से हो रही है वहां हाईली स्पेशियस रखिए. कोई भी ऑब्जेक्ट से उस एरिया को ऑब्स्ट्रक्ट मत कीजिए नहीं तो बाहर से ऐसा लगेगा बहुत भीड़ है आपके स्टोर में तो पीपल विल स्टार्ट डीमोटिवेटिंग देमसेल्फ दैट वी डोंट नीड टू एंटर इन दिस स्टोर. तो डीकंप्रेशन जो जोन बनेगा तभी जब आपका स्पेस जो है फ्रंट स्पेस जो है वो खाली है और तभी कस्टमर्स एंटर होंगे स्टोर में. ठीक है. यहाँ एक और एग्जांपल है पावर वॉल का. आप लोग ये देख पा रहे हैं ये जो यहाँ पर है जीन्स आप लोग देख रहे होंगे. यहाँ पर जीन्स लगी है बॉडी देख रहे हो सब लोग? यस मैम.
So if this is an example of power wall at American Eagle Outfitters. American Eagle, it is a brand. So यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इन्होंने डिजाइनिंग की हुई है, ठीक है. हाफ मैनिक्विन्स इन्होंने यूज किया बिकॉज जीन्स जो है उनका यहाँ पर प्रमोशन हो रहा है. तो इस तरीके से दिस पावर वॉल इज बेसिकली यूटिलाइज एज वेल एज दे आर प्रमोटिंग द ब्रांड. आप लोग यहाँ पर पोस्टर्स देख सकते हैं, छोटे छोटे पोस्टर्स भी लगे हैं विच इज प्रमोटिंग एंड विच इज शोइंग दैट वेन यू विल बेसिकली वियर दिस जीन्स हाउ यू विल लुक. So it is giving a small data or information about the product. Okay? No doubt there is a trial room, but still you are able to see these people who already with these jeans. Okay? So yahan par this is a power wall where the promotion is done, where aap dekh sakte ho kitna effective hai. Koi bhi dekhega to obviously unka 8 minutes they will invest ya fir they will spend there, right? So this is the one of the example of power wall. So I guess power wall is clear to all of you. क्लियर हो गया सबको? यस मैम. ओके एवरीवन टर्न ऑन योर कैमरा. एवरीवन टर्न ऑन योर कैमरा. चलिए. सो व्हाट इज ग्रीड स्टोर लेआउट? अब ये एक टाइप का स्टोर लेआउट है, ग्रीड स्टोर लेआउट, ठीक है. अब आपके बुक में भी ये गिवन है, यहां भी है, दोनों देखेंगे, ठीक है. तो ग्रीड जो पैटर्न है ये ऐसा पैटर्न है जिसको सबसे ज्यादा हाईली विजिबल स्टोर लेआउट माना जाता है, ठीक है. ये ज्यादातर कहाँ यूज होता है? यहाँ पर कन्वीनियंस स्टोर. कन्वीनियंस स्टोर वैसे प्रोडक्ट को सेल करते हैं जो हमारे डे टू डे प्रोडक्ट्स होते हैं, जो हमारे डे टू डे यूज वाले प्रोडक्ट होते हैं, जैसे कि ग्रोसरी आइटम्स एंड ऑल दैट कम्स अंडर द कन्वीनियंस स्टोर. फार्मेसी ग्रोसरी स्टोर जो है ये बहुत ज्यादा यूज करते हैं इस टाइप के ग्रीड को, ठीक है. रीम्स ऑफ मर्केंडाइज आर डिस्प्लेड ऑन प्रेडिक्टेबल पैटर्न ऑफ लॉन्ग एसिल. तो लॉन्ग एसिल मैंने आप लोग को बताया था कि लॉन्ग एसिल क्या होता है. तो लॉन्ग एसिल जो है, जैसे अगर मान लीजिए आपका ये स्टोर है तो इस स्टोर में आपका इस तरीके से एसिल होगा. आपके बुक में भी गिवन है, आप देख सकते हो दिस टाइप ऑफ आपका लॉन्ग एशियल. अच्छा एशियल एक वर्ड आ रहा है, ये होता क्या है आप लोग दिमाग में आ रहा है कि व्हाट इट इज. तो एशियल इज अ बेसिकली अ गैप बिटवीन द टू शेल्स, ठीक है. ये जो दो शेल्स है यहाँ पर, ये पहला है और ये दूसरा है, तो इसके बीच का जो गैप है इसको हम कहते हैं एशियल, ठीक है. एशियल AISL. तो यहाँ पर आपका ज्यादातर जो ग्रीड लेआउट होता है मर्केंडाइज जो होगा वो लॉन्ग, बोल सकते हैं ना, लॉन्ग आपके शेल्फ में इसको शो किया जाता है. लंबे एशियल होते हैं यहाँ पर. कस्टमर्स जो हैं वो इजिली उस पूरे रैक को विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं और परचेज कर सकते हैं, ठीक है. और यहाँ पर इसलिए लिखा हुआ है ना, द कस्टमर्स वीव अप एंड डाउन ब्राउजिंग एज दे गो. तो मतलब वो देखते चले जाएंगे. अगर एक ही रैक में आपका सारा सामान है तो ऑब्वियसली यू आर एबल टू सी इट इजिली. Azure is a gap between the two shelves, or it is a space between the two shelves, right? So, the grid is that maximize the product display and minimize the white space. अब ये चीज हमेशा याद रखिएगा, क्योंकि एशियल मतलब जो, क्योंकि शेल्फ बहुत बड़ा है, शेल्फ जो है वो बहुत लॉन्ग है, तो कोशिश कर रहे हैं पूरे शेल्फ को हम प्रॉपरली फिल करें, कोई भी वाइट गैप या फिर खाली आपका वो नहीं दिखना चाहिए, ठीक है. तो यहाँ पर ये ज्यादातर तब यूज होता है जब आपके पास बहुत सारे प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट कैटेगरीज बहुत ज्यादा है, तो ऐसे केस में हम ग्रीड स्टोर लेआउट जो है उसको यूज करते हैं. और इसका मेन एम यही है कि वाइट स्पेस को थोड़ा कम करें, स्पेस को थोड़ा कम करें. और ये जो है ये मतलब इस लेआउट में जो भी चीजें सबसे ज्यादा फोकस करती है दैट इज ओनली थ्री थिंग एंड दैट इज प्रोडक्ट प्रोडक्ट प्रोडक्ट, ठीक है. जैसे वो था ना कि एंटरटेनमेंट, तो ऐसे ही प्रोडक्ट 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 है. तो यहाँ पर जो स्टैंडर्ड ग्रीड है वो किस तरीके से दिखता है वो मैं आपको दिखाती हूँ. ये क्लियर हुआ यहाँ तक सबको? यस मैम. चलिए तो यहाँ देखिए. सो दिस इज अ बेसिकली अ वी कैन सी दिस इज अ ग्रीड लेआउट. व्हाट वी आर एबल टू सी हियर That once we'll enter, ये entrance है, यहाँ पर speed bump है. अच्छा what is speed bump means? Speed bump का मतलब क्या होता है? जैसे तुम लोग रास्ते में जब जाते हो,
तो आप स्लो हो जाते हो, क्योंकि हम लोग के पास क्या आ जाता है, स्पीड ब्रेकर्स या स्पीड को कम करने के लिए आप देखते हो एक बम्प होता है रोड पे, तो अपने कार को या बाइक को क्या करते हैं हम लोग, थोड़ा सा उसको स्लो कर लेते हैं, है ना। तो स्पीड बम्प का मतलब यही है कि जब आप वंस यू विल एंटर इन द स्टोर, यहाँ पर आपके पास तीन शेल्फ दिख रहा है और आपको यहाँ चार एसेल दिख रहा है। कितना एसेल है यहाँ पर, एसेल कितना, 1, 2, 3, 4, क्योंकि चार जगह पे गैप्स है, तीन शेल्फ है और ये चारों तरफ से भी आपके वॉल का यूटिलाइजेशन है ना। यहाँ पावर वॉल है, यहाँ पावर वॉल है, इसका मतलब ये है कि आपके सबसे लेटेस्ट जो हाई डिमांडेड प्रोडक्ट जो है वो यहाँ पर शो हो रहे हैं। यहाँ पर स्पीड बम्प का मतलब है कि जब आप एंटर हुए तो आप ऑब्वियसली राइट की तरफ मूव होते हो, तो यहाँ पर आपका स्पीड थोड़ा सा कम होगा। इफ यू वॉन्ट टू गो दिस साइड, यू वॉन्ट टू गो दिस साइड, तो ये चीज की वजह से यू विल डिसाइड एट दैट स्टेज दैट वेयर यू नीड टू गो फर्स्ट, राइट। सो दैट इज अ स्पीड बम्प वेयर यू कैन स्लो योर सेल्फ एंड देन यू विल डिसाइड दैट वेयर वी नीड टू गो फर्स्ट, वॉट वी नीड टू परचेज बाय, वॉट वी नीड टू परचेज फर्स्ट, सॉरी वॉट वी नीड टू बाय फर्स्ट, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, दिस इज विंडो डिस्प्ले, यहाँ पर प्रोडक्ट को डिस्प्ले किया जा रहा है कांच शीशे पे। मोस्ट स्टार्टिंग पाथ ये रहता है, यहाँ पर आपका रेड पे है। दिस इज अ स्टेपल प्रोडक्ट, स्टेपल प्रोडक्ट वैसे प्रोडक्ट है जो बहुत ही ज्यादा आपके यूजफुल और नेसेसिटी वाले प्रोडक्ट है। इम्पल्स परचेज का मतलब है कि यहाँ पर हम उन लोगों के लिए प्रोडक्ट को रखेंगे जो हाईली अट्रैक्टिव प्रोडक्ट को हम यहाँ पर रखेंगे इम्पल्स परचेज के पास, ताकि वो कस्टमर जो बिल्कुल डिसाइड नहीं किया कुछ भी खरीदने का, वो यहाँ से प्रोडक्ट को खरीद ले। तो दैट इज द इम्पल्स परचेज मीन्स। इम्पल्स परचेज का मतलब होता है जब हम सेंसरी के थ्रू कोई प्रोडक्ट को परचेज करें, कोई डिफाइंड प्रोडक्ट नहीं है कि हम जाएंगे और भाई फलना मोबाइल खरीदेंगे, नो। We basically entered and then after that once we analyzed then उनको अच्छा लगा तो खरीद लिया। Impulse purchase is something which is never decided before purchasing the product. So impulse purchase के लिए हम यहाँ पर कुछ attractive products रखेंगे। Power wall में हम promotion का काम करेंगे, latest product, highly demanded product को रखेंगे, और यहाँ पर हम shelves में अपने बाकी products को रखेंगे। So this is known as the greed pattern or greed store layout. क्लियर हो गया सबको? शेल्फ या गोंडोला बोथ आर सेम, शेल्फ एंड गोंडोला जो है वो दोनों लगभग सेम है। गोंडोला का मतलब होता है कि जब किसी स्टोर में, ठीक है, जब किसी भी स्टोर में मान लीजिए कि यहां पर कोई स्टोर है, अब ये एक छोटा सा स्टोर है और इस स्टोर में एक यहाँ पर बीच में छोटा सा शेल्फ है, तो इसको भी हम गोंडोला ही कहेंगे, जो बिल्कुल किसी भी सपोर्ट से नहीं बल्कि फर्स्ट फ्लोर के सपोर्ट से वो खड़ा हो वहां पर, तो दैट इज गोंडोला। क्लियर हो गई? एशल दैट इज अ गैप बिटवीन द टू शेल्फ, ठीक है, आपके स्टोर में जो दो शेल्फ के बीच का जो गैप है ना उसको कहेंगे एशल। क्लियर हो गया सबको, एवरीवन? यस मैम। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा इसका हम इम्पैक्ट देखते हैं, क्या इसका इम्पैक्ट है, पॉजिटिव प्रोस एंड कॉन्स क्या है। अब यहाँ ग्रीड फीचर में हमने देखा लॉन्ग एशियल है, इम्पल्स परचेज आइटम हम रखेंगे, स्टेपल आइटम्स को सबसे बैक साइड रखेंगे, एंड जो है एशियल का वो प्राइम रियल इस्टेट है, यहाँ पर हम एडिशनल फीचर्स बिंग शेल्स ये सब कुछ रख सकते हैं। इफ यू एवर वंडर्ड व्हाई मिल्क इज एट द फार एंड ऑफ द ग्रोसरी स्टोर, इट्स बिकॉज दिस डिजाइन फॉर कस्टमर टू वॉक पार्ट Fast an assortment of impulse purchase. So, यहाँ पर staple items जो आपको जो जरूरत वाली चीजें वो हम सबसे last में रखेंगे, क्योंकि वो लोग खरीदेंगे ही खरीदेंगे, ठीक है। If you have room for food wide aisle help prevent customers from bumping into one another. So, अगर आप कभी भी आपका store बड़ा है और store के बीच में aisle, okay. ठीक है, तो यहां तक सबको समझ में आया कि बेसिकली क्या है ये? क्लियर हो गया सबको, एवरीवन? यस मैम। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट।
तो ये जो ग्रीड फीचर से ग्रीड लेआउट जो है वो क्लियर हो गया सबको। तो यहाँ पर जब भी कभी भी एशियल है, एशियल का मतलब जो स्पेस है आपके शेल्फ में, दो शेल्फ के बीच में जो स्पेस है, ध्यान रखना है कि ये ऐसा भी बहुत ही कम एशियल स्पेस नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर एक पर्सन के एंटर करने के लिए आपने स्पेस बनाया, तो अगर आपके स्टोर में 10 अगर कस्टमर्स हैं, तो ऐसे बहुत ज्यादा हाई चांसेस है कि दैट विल बम्प विद ईच अदर, इट मींस कि एक दूसरे से टकरा सकते हो, है ना। सो वी जस्ट नीड टू मेक एटलीस्ट, आपको एक गैप बनाना पड़ेगा, ठीक है, 4 मीटर एटलीस्ट, ठीक है, आपका गैप इतना होना चाहिए कि जो कस्टमर्स हैं वो एक दूसरे से मतलब 4 फुट, तो एक मतलब 4 फुट यहाँ पर कह रहे हैं, नॉट 4 मीटर, 4 फुट के अराउंड आपको जो है वो गैप बनाना पड़ेगा अपने अगर आपके स्टोर में, ठीक है। और अभी आप लोगों ने देखा ही होगा कि पैंडेमिक में जो सोशल डिस्टेंसिंग की बात की गई है, जो बहुत ज्यादा बोली गई है सोशल डिस्टेंसिंग की बात, तो ये भी तभी पॉसिबल है जब आप अपने स्टोर में स्पेस रखें, ठीक है। तो ये चीज आपका, ये जो आपका लेआउट है, इसको हम कहेंगे ग्रीड लेआउट। अब इसका हमें ध्यान रखना है कि इसके प्रोस और कॉन्स क्या है, व्हाट इज द एडवांटेजेस एंड व्हाट आर द डिसएडवांटेजेस। तो प्रोस जो है ये है आपका कि ये सबसे ज्यादा इस टाइप का जो लेआउट है ये सबसे ज्यादा यूजफुल है आपके जब आपके पास बहुत सारे मर्केंडाइज हैं, यानी कि बहुत सारे जब आपके पास मर्केंडाइज हैं तो ऐसे सिचुएशन में आपका जो प्रोडक्ट जो है वो बहुत सारा है, तब आप इस टाइप के लेआउट को यूज कर सकते हैं। क्योंकि जो लंबी वाला शेल्फ है उसमें आप छोटे छोटे सेक्शन में उस शेल्फ को बांटिए और उसमें नंबर ऑफ प्रोडक्ट जो है वो आप इंक्रीज कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर दैट इज सुटेबल फॉर व्हेन वी हैव अ लॉट ऑफ मर्केंडाइज, बहुत सारे कैटेगरी है और प्रोडक्ट जो है वो वैरी कर रहे हैं, यानी एक दूसरे से एक जैसे नहीं है, अलग अलग है, वैरी कर रहे हैं। सेकेंड है कि लॉट ऑफ एक्सपोजर टू प्रोडक्ट एज अ लेआउट इनकरेजेस कस्टमर्स टू ब्राउज मल्टीपल एजेंट, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये जो लेआउट है वो कस्टमर को ब्राउजिंग का मतलब है सर्च, ठीक है। तो सर्च करने में हमें प्रोडक्ट बहुत ही हेल्पफुल है, ठीक है। बहुत ज्यादा प्रोडक्ट जो है वो विजिबल होगा, एक्सपोजर बहुत हाई होगा अगर हम ग्रीड लेआउट की बात करें तो। दिस पॉइंट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, क्लियर हो गया सबको, एवरीवन? यस मैम। नेक्स्ट वन इज फैमिलियर फॉर शॉपर्स। अब देखो शॉपर्स के लिए क्या है, क्योंकि इस टाइप के ग्रोसरी स्टोर बहुत ज्यादा इस टाइप के लेआउट को यूज करते हैं, तो शॉपर्स जो हैं, जो शॉपिंग करना चाह रहे हैं, उनके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। क्योंकि उनको पता होगा अरे यहाँ पर ये मिलेगा, यहाँ पर ये प्रोडक्ट मिलेगा, तो एक क्लियर हमारे पास डेटा और इंफॉर्मेशन होगा अबाउट द स्टोर, ठीक है। तो शॉपर्स जो है वो बहुत जल्दी फैमिलियर हो जाएंगे। प्रेडिक्टेबल ट्रैफिक फ्लोज मीन्स यू कैन पुट प्रोमोज व्हेन यू नो कस्टमर्स विल सी देम, ठीक है। तो ट्रैफिक फ्लो जो है वो कहीं ना कहीं आप देखते हैं कि दैट विल बी हेल्पफुल, कि जो आपका प्रेडिक्टेबल ट्रैफिक जो है वो आप पता कर सकते हो, प्रिडिक्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर लॉट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर सप्लायर्स सच एज शेल्विंग आर अवेलेबल एज दिस लेआउट इज यूज सो मच। तो यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर सप्लायर्स के लिए बहुत सारे काम होंगे, क्योंकि यहाँ पर आप शेल का यूज बहुत ज्यादा करते हैं, ठीक है। बेस्ट प्रैक्टिस है विद इन दिस लेआउट आर वेल रिसर्च, ठीक है। तो ये आपके इसके कुछ फायदे या प्रॉस हुए। अब इसके कॉन्स क्या क्या है, यानी इसके डिसएडवांटेजेस क्या है। List likely to create an experiential retail space. This layout is dime a dozen. तो यहाँ पर जो customers के लिए इस type का store में visit करना तभी better है जब उन्हें कोई requirement है, नहीं तो shopping का ये जो एक होता है ना swing वाला scenario ये कम present करता है, ठीक है। क्योंकि retail बहुत limited आपका space रहेगा, एक एशियल रहेगा, सिर्फ देखो घूमो और फिर वो आ जाओ, ठीक है। और ये ना सुटेबिलिटी भी जहां पर स्पेस कम है ना वहां के लिए ग्रीड लेआउट का रिक्वायरमेंट भी अच्छा रहा है, ठीक है। उसके अलावा एक साथ बहुत सारे प्रोडक्ट आपको दिखेंगे, क्योंकि सारे लगभग सारे के सारे स्टोर में आपको दिख रहे हैं, है ना, रैक में दिख रहे हैं, तो एक साथ बहुत सारा आपको स्टोर में प्रोडक्ट दिखेगा, तो इसकी वजह से क्या हो सकता है कि कस्टमर को फ्रस्ट्रेशन हो सकता है, ठीक है। कस्टमर को प्रोडक्ट ग्रुपिंग हो सकता है समझना है। उसके अलावा विजुअल ब्रेक्स
के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। और एक और भी चीज है कि जो प्रोडक्ट आपको रखना है अगर वो सुटेबल नहीं है ना, तो आपका लॉस और डैमेज भी प्रोडक्ट होने के चांसेस बहुत हाई है, ठीक है। उसके अलावा आपका अगर आपने एशियल जो है, अगर आपने बहुत अच्छे से गैप नहीं रखा, अगर आपके शेल्फ जो है बहुत अच्छे से नहीं है, तो दैट इज गोइंग टू बेसिकली वही कस्टमर्स bumping into one another, that can be the chance. Okay, so I guess this point is clear. ये समझ में आया? अच्छा यहाँ पर एक word आता है high number of SKUs. So SKU का मतलब होता है stock keeping unit. यानी आप कितनी तरीके के आप products के साथ deal कर रहे हैं. जैसे कि store, अगर clothes का store है, they are dealing with the four sectors. ठीक है, तो फोर में मतलब एक विमेन है, और विमेन में वो क्या क्या हर तरीके की विमेन के लिए प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, तो दैट इज नोन एज एसक्यू। ठीक है, सो एसकेयू का मतलब होता है नंबर ऑफ प्रोडक्ट इन योर स्टोर, स्टॉक कीपिंग यूनिट। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो ग्रीड है दैट क्रिएट अ नेचुरल बैरियर सर्व साइमल्टेनियसली ग्रुप लाइक प्रोडक्ट टुगेदर एंड सेपरेट डिफरेंट प्रोडक्ट। ठीक है, तो यहाँ पर कंफ्यूजन हो सकता है जब आपके पास हाई नंबर ऑफ एसक्यूज हो, बहुत ज्यादा प्रोडक्ट आपने डिस्प्ले किया हुआ है तो। ठीक है, एंड एक और कॉन्स है कि सम ऑफ द कॉन्स ऑफ दिस डिजाइन कैन बी एड्रेस टू क्रिएटिव इंटीरियर डिजाइन, इम्प्रूव द लुकिंग एंड स्पेस बियॉन्ड द बोन्स एंड द लेआउट अलोन। अगर आप चाहते हैं इसको थोड़ा बेहतर करना, तो वॉट वी कैन डू लाइक आप स्टोर के अंदर इंटीरियर अच्छा करवा सकते हैं, मतलब इंटीरियर डिजाइनिंग वगैरह का, ये थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगे आपका स्टोर, प्रॉपर साइनेज होना चाहिए। अभी हम देख सकते हैं दिस इज अ मॉडर्न ग्रेड लेआउट इन द स्टोर, आप लोग देख पा रहे हैं ये स्टोर को, स्मार्ट स्नैक्स एंड दिस स्वीट इन द डे, आप लोग देख पा रहे हैं ये जो आपका शेल्फ रखा हुआ है, और आप देख सकते हैं ट्रॉली फॉर्म में रखा हुआ जो आगे वाला है, दैट इज इन ट्रॉली फॉर्म, and another one was shelf, and this is a wall जहाँ पर आपके products जो हैं वो show हो रहे हैं, है ना? Clear है सबको? Yes. Everyone? Yeah. Okay. Yes. Next one is herringbone store layout. What it is? But before starting this new type of layout, I just want to कि यहाँ पर आपके book का मैं एक बार देख लेती हूँ, book में क्या दिया हुआ है। तो हाँ, that is in traditionally grocery stores and all. Major disadvantage है कि change or attractive display cannot be managed. और इसी के अंडर में आपके तीन और टाइप दिए हैं, free flow layout, boutique layout and rest track layout. Free flow layout, अच्छा ये ग्रीड है, फिर दूसरा है फ्री फ्लो लेआउट, तीसरा है बुटीक, और चौथा है रेस ट्रैक लेआउट। ठीक है, चलो हम लोग यही कर लेते हैं। ओके, नेक्स्ट वन इज हेरिंग बोन स्टोर लेआउट। इफ यू थिंक दैट द ग्रीड मे बी बेस्ट फॉर योर मर्केंडाइज, बट यू हैव टू वेरी लॉन्ग एंड नैरो रिटेल स्पेस, द हेरिंग बोन लेआउट इज अ वन टू कंसिडर। तो हेरिंग बोन का मतलब क्या है, ये देखिए, ये इस तरीके का हेरिंग बोन है आप लोग। अच्छा ये कुछ नोटिस किया, कोई डिफरेंस समझ में आया इसमें और इसमें? ये देखिए यहाँ पर ये बहुत हॉरिजेंटली प्लेस्ड है, और ये जो ग्रीड था दैट इज टोटली वर्टिकल, ये वर्टिकली है। ठीक है, और ये आपका देख सकते हैं दैट इज हॉरिजेंटल। सो दिस इज चेकआउट, दिस इज चेक इन, दिस इज पावर वॉल, एंड यहाँ पर सेम एंट्रेंस है। तो इसका प्रॉस क्या है, जब आप सूटेड टू स्टोर विद लॉट्स ऑफ प्रोडक्ट बट मिनिमल स्पेस। तो जैसे ग्रीड लेआउट जो था वो भी कम स्पेस के लिए था, ठीक था, ये आपका सबसे ज्यादा यूजफुल है जब आपका स्टोर में बहुत ही कम स्पेस है, बहुत कम स्पेस है। अब इतना छोटा स्टोर है, एग्जाम्पल में अगर आपके पास इतना इस तरीके से स्टोर है, ठीक है, अब इस स्टोर में अगर आपको स्पेस, अगर आपने एक शेल्फ बनाओगे इसी में खत्म हो जाएगा आपका पूरा स्पेस, राइट? तो इसी वजह से व्हाट वी कैन डू कि यहाँ पर हम स्टोर जो है इसी स्टोर में इस तरीके से यहाँ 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 इस तरीके से हम बना ले, ताकि हमारा जो है वो एंट्री के टाइम पे और हम यहाँ पर आराम से मूव कर पाए। ठीक है, सो ये सबसे ज्यादा सूटेबल है when we have a limited space in our store, ठीक है, cause or this layout often works well for warehouse style stores open to the public.
तो इस टाइप के जो लेआउट हैं ये तभी वो कर सकते हैं जब आपके पास वेयर हाउस, मतलब दिस लेआउट ऑफन वर्क वेल फॉर वेयर हाउस। अच्छा वेयर हाउस आपको पता है ना क्या होता है, जहाँ पे स्टॉक को हम रखते हैं, तो ज्यादातर ये वेयर हाउस के लिए बेहतर होगा एंड द स्टोर विच इज ओपन टू पब्लिक। ठीक है, जैसे वेयर हाउस का मतलब होता है ना, जैसे आपने फैक्ट्री आउटलेट सुना होगा, तो फैक्ट्री आउटलेट वगैरह जो है वो एक वेयर हाउस की तरह है। तो यहाँ पर वही चीज बोला जा रहा है कि जो लेआउट है ये वेयर हाउस स्टाइल में इसको हम रख सकते हैं और इसको ओपन कर सकते हैं पब्लिक के लिए, दे कैन ऑल्सो परचेज द प्रोडक्ट। इसका कुछ कॉन्स क्या है कि एक तो लिमिटेड विजिबिलिटी है, क्योंकि आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो प्रोडक्ट रखेंगे वो हम यहाँ से खड़े होकर के नहीं देख सकते, वी कैन नॉट एबल टू सी द प्रोडक्ट हियर, वी कैन नॉट एबल टू सी द प्रोडक्ट हियर एंड हियर, मतलब इस एरिया के प्रोडक्ट को जब तक हम खुद विजिट नहीं करेंगे दैट इज नॉट विजिबल। तो सबसे पहला इसका जो कॉन्स है दैट इज लिमिटेड विजिबिलिटी डाउन साइड रोड। ठीक है, इसी वजह से शॉपलिफ्टिंग अपॉर्चुनिटीज बहुत बढ़ जाता है। यहाँ अगर कोई पर्सन है और वो अगर शॉपलिफ्टिंग कर रहा है यानी चोरी कर रहा है, तो बाहर से उसको देख पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। तो शॉपलिफ्टिंग कैन बी पॉसिबल एंड द मर्चेंडाइज इज नॉट प्रॉपरली विजिबल, द डाउन साइड एंड द रैक के बीच में जो इधर से हम देख कर यहाँ पर हम लोग कुछ नहीं देख पाएंगे, राइट। तो ये है, कैन फील क्रैम्ड एंड कस्टमर इजिली बम्प इनटू वन अनदर, थोड़ा सा बंधा बंधा सा आपको लगेगा ये स्टोर, और वही सेम सिचुएशन है, कस्टमर एक दूसरे टक्कर खा सकते हैं। ठीक है, टक शॉप, स्मॉल हार्डवेयर स्टोर, स्मॉल यूनिटी लाइब्रेरीज जो है वो हेरिक बोन लेआउट को यूज करते हैं, जहां पर टाइनी स्पेस है और फुल ऑफ व्यूअर्स है। ठीक है, तो हेरिंग बोन जो है इसको मैं एक बार और अच्छे से आप लोग को यहाँ से बताऊंगी। किसी को कोई डाउट है जो समझ नहीं आया है? Anyone have any doubt in any of the point, whatever we discussed? कुछ पूछना है? No, ma'am. Okay. See you all in the next class. हम लोग हेरिंग बोन को करेंगे, उसके अलावा बुक में जो है वो भी अच्छे से कर लेंगे, फिर विजुअल मर्चेंडाइजिंग के बाद we'll start revising. ठीक है, आप लोगों को मैंने असाइनमेंट दिया है, थर्ड को सबमिट कर दीजिएगा। फिजिकल कॉपी की रिक्वायरमेंट है, मुझे मेल मत करना, फिजिकल कॉपी मुझे चाहिए। ठीक है, ओके, सी यू।